सब्सक्राइब करें मेरे चैनल क्लासी फ्लेवर्स को और वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाएं। सबसे पहले कढ़ाई में डालेंगे 2 बड़े चम्मच देसी घी। घी गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे 4 बड़े चम्मच बेसन। इसे अच्छे से भून लेंगे। जब ये भुन जाएगा खुशबू आने लगेगी भुने हुए बेसन की। बेसन को भूनते समय गैस को हल्का ही रखेंगे, बहुत तेज नहीं करेंगे, नहीं तो बेसन नीचे लग जाएगा। रंग तो आ जाएगा पर वो भुने हुए का स्वाद नहीं आएगा, कच्चा रह जाएगा। आप एक बार इसे बनाएं क्योंकि ये बेस्ट ड्रिंक है जो अच्छा भी लगता है, सर्दी जुकाम से भी बचाता है। इसे लगातार हिलाते रहें। देखिए धीरे धीरे से बेसन का रंग चेंज हो रहा है। बेसन को भूनने में लगभग 4 मिनट लगे हैं। अब इसमें डालेंगे 4 कप दूध। दूध को डालते समय बहुत ही ध्यान से डालें, गैस को हल्का कर दें और लगातार हिलाते रहें, नहीं तो इसमें गुठलियां बन जाएंगी। अब गैस को तेज कर दें। अब इसमें डालेंगे 4 चम्मच चीनी। आप इसे कम या ज्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसे अच्छे से उबलने देंगे। 3 से 4 मिनट के लिए उबालेंगे और इसे लगातार हिलाते रहेंगे और जब ये बन जाएगा तो ये हल्का गाढ़ा हो जाएगा। अगर आपको ज्यादा गाढ़ा सीगा चाहिए तो इसमें बेसन थोड़ा और जाएगा। अगर आपको इसका सिर्फ बेनिफिट ही चाहिए और ये टेस्ट वाइज भी अच्छा होगा तो जितना मैंने बताया है उसको फॉलो करें, ये बहुत अच्छा बनेगा। अब इसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच बादाम। ये ऑप्शनल है, ड्रिंक में ड्राई फ्रूट की वजह से थोड़ा ज्यादा टेस्ट आता है और अगर कोई नहीं पीता है तो ड्राई फ्रूट की वजह से एक बार मन कर जाता है कि इसको पी के देखें। जब बीच में नट्स आते हैं तो बहुत अच्छे लगता है। अब मुझे इसको हिलाते हुए 4 मिनट हो गए हैं और ये अब बनकर तैयार है।